So in this Topper Talk, we are going to discuss the journey of Mr. Ankit Anand. 3.5 year of work ex. पहली बार कैट देने को सोचा डैड को जून और जुलाई लास्ट ईयर 4-5 मंथ में कैट्स को उन्होंने फोड़ा इन विच उनके पास प्रोजेक्ट्स आ गए थे बहुत सारे वर्क एक्स थे तो 3-4 ईयर 4-5 मंथ में कैसे कैट को टैग करते हैं हम वो डिस्कस करेंगे एस पी जन एम आर को दैट इज द बेस्ट कॉल को उन्होंने कैसे कैक किया वो डिस्कस करेंगे सिंस ही इज फ्रॉम द वी आई टी वेल्लोर के बच्चों के लिए भी मैंने सजेशन उनसे पूछा कि सजेशन बताओ कि वहाँ के बच्चे क्या करें क्या नहीं करें आई आस्क द सजेशन कि आई टी जनता को क्या करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए और क्या 3.5 ईयर का वर्क के साथ कोई अगर एस पी जैन क्रैक करता है तो उसकी प्रोफाइल क्या होगी हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे बिकॉज फॉर मी द एस पी द टॉप 10 बी स्कूल ऑफ इंडिया एंड अगर आप टॉप 10 बी स्कूल में जाते हो तो आप में कुछ तो दम है तो आइए अंकित से जानते हैं उनकी जर्नी की लर्निंग से हम सीखते हैं कि क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं आपके पास अगर आप कैट प्लान कर रहे हो तो आपकी लाइफ की जर्नी क्या होनी चाहिए ये सब कुछ मैंने डिस्कस किया आपके लिए तो स्टार्ट करते हैं टॉपर्स टॉक विद अंकित आनंद थिंक कैट Think education. So Ankit, SPGN IMR. पहले start करते हैं. What's your profile for the learners? Can you give me introduction? Sir, my profile is like in 10th board. I have passed from ICSE board and I secured 93%. 12th PCM science. I secured 95.2 from CBSE. फिर BTech Electronics and Communications from Vellore University, Vellore Institute of Technology. 8.51 मेरा CGPA था. And then 3.5 years ka work it's in solid IT. I am working as a project. I started as a project engineer and then was promoted to senior software engineer. And 3.5 years ki journey ke baad, I tried to go for an MBA. I started preparing in July, June, July. And I converted SP JMR. So really meri MBA journey, sir. So you had SP, BM yes. or IM? कौन सा शॉर्टलिस्ट था सर आई हैड ओनली बीएम शॉर्टलिस्ट कैट प्लस प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट फॉर बीएम एंड आई गॉट दैट सो 998 जस्ट लेट मी नो कौन सी जर्नी ज्यादा टफ थी कैट की या एसपी जैन कन्वर्ट सर एसपी जैन कन्वर्ट की जर्नी टफ थी बिकॉज़ इंटरव्यूज आई सैट फॉर अ फ्यू मोर अदर इंटरव्यूज तो इंटरव्यूज आर वेरी अनप्रेडिक्टेबल वो कुछ भी पूछ सकते हैं कहीं से भी पूछ सकते हैं Like I remember ki I was attending a mock interview SPJMR ka ye education pe and I was like thrown at a lot of questions ki Google ne abhi ek email dala hai us email mein Google ne Bard ka naam Gemini kar diya tha to main mock interview dekh raha tha wo bhi questions aa rahe the to mujhe laga ki kuch bhi puch sakte it's all in the air so newspapers ko fir acche current affairs ka acha pointers hone chahiye dimag mein ye sab so that preparation is tough sir even maths grad kya puchte hain kuch theek nahi So that was tough, sir. It was all under the sun. So can you tell me the suggestions for the interview? That is for the next year. Okay, How sir. To perform well in the GI 1, then the GI 2? Sir, the GI 2 is unexpected. Yes, sir. What's... sir, GI 1, I think like people believe that GI 1 is more spec focused. And I do agree with it. But that can also go in some other domains. Suppose in my GI 1, they asked a lot of value based questions also. They gave a lot of examples ki why their core, like there are some programs like Abhyudaya and DOCC. They were asking ki ye kyun important hai? Like why is SP even involving them? So I was asked ki tum SP Gen mein tum kya contribute karoge aisa? So I was not asked very spec focused ki IT mein kya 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 nahi kiya. Par kuch aur logon se pucha tha ki jo IM mein selected the, unko pucha tha ki AI, ML ye sab ka. So whichever spec that you have like got shortlisted for, I think you should be very, very clear with the basics for that at least. जैसे IM में आप AI क्या होता है, ML क्या होता है, differentiations क्या होता है, कहाँ application है real world में, ये important है. Finance में जो भी आपको पढ़ाया जाता है या balance sheets, valuations, ये मैंने बहुत ज़्यादा questions देखे हैं, बहुत ज़्यादा transcripts हैं. So I think this should be like the पहला एंकर होना चाहिए उसके बाद से यू शुड बी वेरी वेरी लाइक कंफर्टेबल विथ योर ओन प्रोफाइल आपको अपनी जर्नी मालूम होनी चाहिए कि आपने कब क्या किया क्यों किया ऐसा आपके साथ आपने वो डिसीजन क्यों लिया कि मुझसे पूछा गया था कि आप विप्रो में इतना साल काम कर रहे हो तो आपने इलेक्ट्रॉनिक्स से फिर आईटी में क्यों जंप किया तो मैंने बताया कि इसके पीछे के लिए एक कहानी थी कि मेरे सारे जो रूममेट थे पांचों के पांच वो सीएससी थे सीएस डोमेन से थे सीएससी इंजीनियर्स थे तो उसे इंटरेस्ट आया कुछ कुछ बनाते रहते थे वो लोग तो ये सब मुझे जस्टिफाई करना पड़ा वहां पर तो आई थिंक यू शुड बी वेरी वेरी गुड विद द विद योर ओन प्रोफाइल कंफर्टेबल विद इट अपना स्पेक फोकस्ड काफी अच्छा होना चाहिए एंड बी रेडी
फॉर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन ऑल्सो, वो भी GI1 में पूछ सकते हैं, जो लोग बोलते हैं कि नहीं पूछा जा सकता है, दे कैन आस्क. डेफिनेटली सो यस सर, एनीथिंग कैन कम अंडर सन. आई एम यस सीइंग यस सीवी 10.0 एसपीज एंड मेंटोस इन फ्रंट ऑफ मी. यस सर, यस सर, श्योर सर, सो एब्सोल्युटली डेफिनेटली यू आर वेलकम फॉर सीवी 10.0 नेक्स्ट एब्सोल्युटली ईयर. सर, टोटली इंटरेस्टेड सर. ग्रेट, बहुत सही. सो ओके, सो एसपीज एंड कन्वर्टेड, क्या कर रहे हो लाइफ में? सर अभी तो आई एम ऑन नोटिस पीरियड, वो कभी फीलिंग आई नहीं थी, क्योंकि लाइक ड्यूरिंग अक्टूबर टू नवंबर हमारी टीम ने एक नया प्रोजेक्ट ओन किया था, तो उस समय लाइक द वर्क आवर्स एक्सटेंडेड टू 13-14 आवर्स इवन ऑन वीकेंड्स. तो उस समय तो कैट की प्रिपरेशन ये हैंडल करना तो बहुत टफ था, बट ओवर टाइम ये थोड़ा सेटल डाउन हो गया अभी फेब्रवरी आते आते. तो नाउ आई एम लाइक रियली एंजॉइंग लाइफ, अभी बहुत कम वर्क प्रेशर है. नाउ आई एम नाउ अब सिंस आई एम इन अ सीनियर रोल, तो मेरे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि नए नए लोग जो लोग आए हैं उनको ट्रेन करो, उनको डेलीगेट करो, और वही सब है सर. आई एम लाइक रियली लिटरली बेस्ट चिलिंग. हाँ दिस इज द बेस्ट टाइम अप्रैल एंड मई. जून से एसपी जब स्टार्ट होगा तो थोड़ा सा फिर से लगने वाली है. दैट इज द बिल्कुल फर्स्ट सेमेस्टर, बहुत अच्छा एंजॉय सर, टाइम है तो एंजॉय कर लो. हाँ हाँ ओके, बिल्कुल वी वर सर, डिस्कसिंग यू हैड अराउंड द 3.5 ईयर का वर्क एक्स. उठे सुते करेक्ट. मतलब सोचा कि कैट देना है, 3-4 मंथ में कैट दिया, फोर दिया, एसपी जन चले गए. ऐसे क्या क्या था हाँ ड्रीम, कौन सा ड्रीम आया कि एमबीए करना है, 4 मंथ्स में कैसे क्रैक कर सकते हैं? सर, मेरा ऐसा था कि आई वॉज एक्सप्लोरिंग सम अपॉर्चुनिटीज, जो मेरा 3.5 ईयर्स का था ना, तो आई वॉज लाइक हाँ अब मेरे को काफी अच्छा काम आ गया है सॉफ्टवेयर डोमेन में. आई वॉन्टेड टू ट्राई कि या तो लाइक गेट सम बेटर अपॉर्चुनिटीज और गो फॉर एन एमबीए. एमबीए मेरे बहुत पहले से दिमाग में था, और मेरा जो बैकग्राउंड है ना कॉलेज में, मैंने बहुत सारे लीडरशिप पोजीशंस होल्ड किए हुए हैं, तो मुझे इंटरेक्शन, लोगों से बैठ करके प्रॉब्लम सॉल्व करना चीजों का, मुझे काफी अच्छा लगता है वो करना. तो फिर मेरे को ऐसे ही था, मेरे मेरे जो नाना जी हैं वो भी बहुत इंटरेस्टेड है एजुकेशन में एंड ऑल दैट, तो उन्होंने उनका ही सजेशन था बहुत पहले से कि तुम कम से कम ट्राई करो एक बार. तो उनके सजेशन पे मैंने लाइक ढूंढना चालू किया था ना, अचानक से जुलाई में आई थॉट कि हाँ अब टाइम है, चलो स्टार्ट करते हैं कुछ, एंड आई वी स्टार्टेड एंड दिस ऑल ऑफ जून दिस. में कैट के फॉर्म में पैसा डाला, जुलाई से स्टार्ट करते हाँ एग्जैक्टली यही हुआ, एकदम सेम फ्लो ऑफ इवेंट्स है सर, हैं. बिल्कुल तो कैसे मतलब लोग तो 2-2 साल लगाते हैं. सर. अब लाइक अब आई थिंक आई फाइंड माई सेल्फ अ बिट लकी कि थिंग्स रियली वर्कड आउट, बट आई एम प्रिटी श्योर दैट लाइक कैट इस बार तो थोड़ा टफ था एज एक्सपेक्टेड, एंड इवन आई फेल्ट टफ, तो आई एम अ बिट लकी कि आई गॉट आउट अ बिट सेफली. बट कैट तो सर इट्स एन एग्जाम विच टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट एंड प्रिपरेशन, जो मुझे पता लगा अक्टूबर नवंबर के महीने में जब मुझे बैलेंस करना था दोनों, तो इट वॉज लाइक प्रिटी डिफिकल्ट. सो आई हैव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर पीपल जो बहुत हाई स्कोर करते हैं, अच्छा स्कोर करते हैं सर, तो हैट्स ऑफ टू यू देम. इट्स नॉट यस अबाउट कैट, इज नॉट अबाउट अ स्कोर, कैट इज अबाउट कन्वर्टिंग द कॉल्स. हाँ ये भी यू सर, कन्वर्टेड एसपी, द यस टॉप सर, 10 बी स्कूल्स अकॉर्डिंग टू मी. आई एम नॉट सेइंग कि बाकी की रेटिंग क्या है, बट एसपी इज ऑलवेज टॉप है, दैट द कल्चर एंड ऑल. सो कैट जर्नी में मॉक्स कैसे दिया? सर मैंने एक इंस्टीट्यूट से कोचिंग, मैं कोचिंग ले रहा था, एंड अराउंड अक्टूबर अराउंड सितंबर के एंड के टुवर्ड्स उन्होंने सजेस्ट किया था कि नाउ यू कैन स्टार्ट टेकिंग मॉक्स वेरी हेवीली, बिकॉज आई हैड स्टार्टेड ऑलरेडी वेरी लेट, मतलब मई जून में मैंने स्टार्ट किया था, जून जुलाई में, तो आई स्टार्टेड अ बिट लेट. सो एट दैट पॉइंट दे वर फास्ट ट्रैकिंग एवरीथिंग, सो आई वेंट इन टू मॉक्स, और एवरी 2 वीक्स आई वॉज टेकिंग अ मॉक, जो नवम्बर आते आते उसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ गई थी, तो इन टोटल आई टुक 15 मॉक्स, एंड मेरे परसेंटाइल्स 90 to 98 के बीच में वेरी करते रहते थे, तो लाइक ऐसा ठीक ठीक था. लाइक आई वॉज That's हाँ प्रिटी कॉन्फिडेंट कि कैट में लाइक आई कैन स्कोर अ बेटर परसेंटाइल फॉर द फर्स्ट अटेम्प्ट सर, ऐसा था मेरे. great. And with the help of mocks, आपने क्रैक किया. Now you had जी workex of 36+5, 40+ month. So a हाँ person can crack top B schools with the 40 month workex. यस सर Because you are एब्सोल्युटली the सर, burning example. लोगों को लगता है यस कि थर्टी सिक्स एब्सोल्युटली प्लस हो जाएगा तो मार्किंग कम होनी स्टार्ट होती है. हर एक जगह ना दैट इज अ मार्किंग सीएस, कि आपकी अगर करेक्ट 36 मंथ से ज्यादा है तो आपको कंपोजिटर स्कोर कम मिलना स्टार्ट होता है एंड यू क्रैक. तो यस सर ऐसा आई कुछ डू नहीं है, आप कर सकते हैं. सो व्हाट्स योर सजेशंस फॉर द पीपल सर वर्किंग आई आईटी? बिलीव कि कैट स्कोर इज वेरी इंपॉर्टेंट, एट द सेम टाइम आई पर्सनली बिलीव कि इंटरव्यूज आर वेर मोर इम्पोर्टेंट, जैसे मुझे समझ में आया, बिकॉज दे आर फाइंडिंग पीपल्स, दे आर ट्राइंग टू फाइंड पीपल जो लिटरली कैन सिट डाउन एंड टॉक एंड हैव अ डिस्कशन ओवर वेरीड एस्पेक्ट्स, वो टेक्निकल भी हो सकता है, मैथमेटिक्स भी हो सकता है. मुझे कैप के इंटरव्यू में दे आस्क टोटल मैथमेटिक्स एंड रैंडम जीके क्वेश्चंस, इन MDI आई वॉज आस्ड अ लॉट ऑन करंट अफेयर्स,
अनंत अंबानी की शादी में लाइक सोशल इश्यूज के ऊपर, यू नो वन तारा के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस मुझ पे पूछे गए. इवन इंडिया के जो फॉरेस्ट रिजर्व्स हैं, गवर्नमेंट ने क्या किया क्या नहीं किया, ये सब पूछा गया मुझसे. सो आई थिंक दे वॉन्ट पीपल हु हैव लाइक स्ट्रीट नॉलेज भी है उनको, एंड हु हैव टेक्निकल एप्टीट्यूड ऑल्सो. आई थिंक इंटरव्यूज में मुझे लाइक आई बिलीव कि दे जिसके साथ आपको डिस्कशन करना अच्छा लगे, दे आर ट्राइंग टू फाइंड दोज पीपल, एंड आई थिंक दे रैंक दोज पीपल अ बिट ज्यादा मिलता होगा, मुझे नहीं पता, बट आई थिंक दैट माइट बी वन ऑफ द क्राइटेरिया. सो आई बिलीव कि इंटरव्यूज के लिए अगर आपकी प्रिपरेशन लाइक इज ऑन पॉइंट, देन अ लॉट ऑफ थिंग्स कैन बी डन. Definitely. And the best part of yours, because I have seen a lot of your mock interviews recorded and something else, कि you are always conversational. आप स्टोरी टेल की तरह, अच्छा दैट इज नॉट अबाउट कि हम पॉइंट में रखते हैं, दैट इज द बेस्ट पार्ट टू क्रैक द स्पीच. है जैसे आपने कहा ना कि वाई इस एमबीए, तो मेरे पांच दोस्त थे, उन्होंने ऐसा किया ऐसा किया ऐसा किया, प्रूव किया, दिस इज द बेस्ट पार्ट. सो यू हैड स्पीच एंड कैट प्रेस प्रोफाइल. प्रोफाइल में ऐसा क्या है आपका? डू यू हैव लाइक, आई हैव वेंट थ्रू द प्रोफाइल, 998 एंड द 3.5 वर्क एक्स इन द विप्रो सिंगल कंपनी, कुछ यस सर, इंटर्नशिप, कुछ प्रोजेक्ट, कुछ सर्टिफिकेशन भी है क्या? यस सर. सर मेरा दो सर्टिफिकेशन है. मैंने एक क्रायो डू से फुल स्टैक का डेवलपमेंट का कोर्स करा हुआ था वो 1.5 साल पहले, एंड इवन इन विप्रो आई यूज टू डू सम इंटरनल ट्रेनिंग. सो टेक्निकल मैं करता रहता था, बट आई थिंक मेरा एक्स्ट्रा करिकुलर्स आई थिंक आर माई वेरी स्ट्रांग पार्ट, बिकॉज मैं कॉलेज में तीन चीजों का पार्ट था. एक मेक अ डिफरेंस नाम की एनजीओ है, उसका मैं आई वॉज देयर फॉर 3 ईयर्स एंड आई बिकेम अ सिटी मैनेजर, उसका सबसे वन ऑफ द हाईएस्ट पोजिशन होता है. देन आई वॉज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, टोस्ट मास्टर्स क्लब का मैं एक क्लब का मैं प्रेजिडेंट बन गया था. आई वॉज ऑल्सो देयर फॉर 3 ईयर्स एंड फिर मैं रिवेरा जो VIT का जो कल्चर फेस्ट होता है, लाइक इट इज सेड दैट 5,000-10,000 पीपल अटेंडेड एवरी ईयर, तो मैं उसका भी एंकर था एंड देन आई बिकेम अ लीड एंकर. तो आई थिंक दिस दिस एक्चुअली ये ट्रेनिंग थी मेरी पब्लिक स्पीकिंग की. आई थिंक दैट माइट हैव हेल्प्ड इन माई प्रोफाइल सर. ECS मेरे थोड़े स्ट्रांग है ऑन तो पॉइंट. बात करते हैं, यू आर फ्रॉम द VIT. यस सर. सो मैसेज टू अ पर्सन हु इज जस्ट ज्वाइनिंग VIT इन 2024 आफ्टर कंप्लीटिंग अ JEE, क्या करना चाहिए इस 4 साल में? VIT कल्चर को आप ज्यादा जानते हो, यू हैव यस डन सर. एवरीथिंग. सो पर्सन लुक, द एंड ऑफ, यू कुछ है ना, इंजीनियरिंग इज द लाइफ, MBA इज द फाइनल डेथ. 90% लोग इधर जाते ही जाते हैं. आई एम नॉट यस सेइंग कि इंजीनियरिंग हमेशा इधर जाती है, बट एक होता है दिमाग में, करके देखते हैं. इफ इट यस इज समवन इज नॉट गेटिंग द सैलरी इन द लैक्स एंड द करोड़, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दोस्त. तो ये बताओ, अगर कोई एक बच्चा अभी VIT में जाता है और द फर्स्ट ईयर में है, तो इसे 3-4 साल में क्या करना चाहिए उसे VIT में, सो डेट आगे प्लान करें? सर, एक्चुअली दिस क्वेश्चन इज वेरी क्लोज टू माई हार्ट, बिकॉज मुझे VIT में बहुत सरियल एक्सपीरियंस हुआ था. लाइक आई लव्ड एवरी ईयर एट VIT. थोड़ा स्ट्रेसफुल है क्योंकि आपके मार्क्स एंड ऑल दैट दे कीप वेरिंग, बट इफ यू आर गोइंग टू VIT, आप दो चीज का ध्यान रखिए. आप सबसे पहले आप कुछ अच्छा टेक्निकल क्लब्स में जाइए जिसमें भी आपको इंटरेस्ट हो. अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है, उसमें ढेर सारे क्लब इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान बनाते हैं, क्या क्या करते हैं वो है. फिर आपको अगर कोडिंग में इंटरेस्ट है, ढेर सारे क्लब पड़े हुए हैं, और आपको अगर जेन्युइनली आप अच्छे लोग अच्छे, देन देयर इज अ ह्यूज चांस. VIT इज ऑल्सो गुड फॉर एंटरप्रेन्योरशिप. मेरा एक दोस्त है, मेरे एक जूनियर ही, लाइक ही इज हेडिंग सम टू स्टार्टअप्स, वो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर काम करता है. तो दिस इज एक्सेप्शनल. तो आपको पीयर ग्रुप बहुत अच्छा मिलेगा इफ यू ट्राई टू फाइंड अ नीश. सेकेंड ये है कि VIT विल गिव यू अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज टू एक्सप्लोर योर एक्स्ट्रा करिकुलर्स. तो आपको जो चाहिए, आप अगर आपको डिबेट करना है वहाँ पे डिबेटिंग सोसाइटी है, MUN करना है MUN सोसाइटी है सर, और टोस्ट मास्टरिंग करनी है तो टोस्ट मास्टर सोसाइटी है, आपको एंकरिंग करनी है वो करना है, तो आपको ये सब भी बहुत क्लियर है. आपको अगर NGOs में जाना है, ढेर सारे NGOs भी है सर. आई बिलीव कि आपको एक टेक्निकल साइड अपना बहुत स्ट्रांग रखना चाहिए जो आपको प्लेसमेंट्स में बहुत मदद करेगा, बिकॉज दे आर कोडिंग, बिकॉज दे आर वेरी टेक्निकल क्वेश्चंस, तो वो आप स्ट्रांग रखिए. और कॉलेज एक्सपीरियंस के लिए आप एक दो अच्छे क्लब्स ज्वाइन करिए, उसमें अच्छे से डेडिकेटेड होकर काम करिए, आपको बहुत मजा आएगा कॉलेज में. तो आई बिलीव कि दीज टू थिंग्स अगर आप अच्छे से कर लेते हो तो. और ग्रेड का भी ध्यान रखें बिल्कुल. ग्रेड पॉइंट ना गिरने दें, बट हाँ वो मैनेज किया जा सकता है. तो सो मैनेज द ग्रेट पॉइंट्स, वर्क ऑन अ टेक्निकल स्किल्स एंड क्लब सोसाइटी ज्वाइन करो, बिकॉज ये हेल्प बिल्कुल करता है बिल्कुल बिल्कुल फॉर द सर. प्रोफाइल डेवलपमेंट एंड द CV डेवलपमेंट, कि चलो आगे कुछ एग्जैक्टली लिखने में काम होगा कि मैं लिखूं क्या. यस सर, एग्जैक्टली एनी डन. सो MBA कब सोचना चाहिए ये बताओ बच्चों के लिए? सर. मैंने तो 36 ईयर्स 36 मंथ्स के बाद सोचना चालू किया, बट आई थिंक आइडियली आप जब से आपका जब आप कॉलेज से पास आउट कर रहे हो ना, तो आपको अटेम्प्ट स्टार्ट कर देने चाहिए.
बिकॉज अगर आप आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट अगर ज्यादा मैक्सिमाइज करोगे तो एक ना एक अटेम्प्ट में आपका बहुत अच्छा स्कोर हिट हो ही जाएगा. दैट इज वॉट आई बिलीव. वो लॉ प्रोबेबिलिटी है, तो आपको उस पर ट्रस्ट करना चाहिए और आप अच्छा कर लो. मैंने थोड़ा एक ही शॉट में सब कुछ करने का सोच लिया था ऐसा, तो आई थिंक दैट इज अ वेरी गुड थिंग टू डू. मैंने बहुत सारे दोस्त ऐसे ट्राई करते हैं कि हर साल कुछ ना कुछ, एंड एक बार उनका हिट हो जाता है, दे गेट अ वेरी गुड कॉलेज एंड दैट्स इट. सो यही है सर मेरा तो सजेशन. Great. It's just जी like a सर. topper stock. जी It करना चाहिए. जी Fine. And what about preparation for the VAT PI? CAT के पहले से स्टार्ट कर दे, न्यूज़पेपर पढ़ना या क्या है क्या नहीं? सर, न्यूज़पेपर पढ़ना तो इट शुड बी अ रेगुलर रूटीन थिंग एवरी सिंगल डे. बिकॉज आई वॉज आस्ड वाई एफ सी आर ए के ऊपर भी पूछा गया था, जो लॉ आया था इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ऊपर. मुझे फिर बहुत सारी चीज़ों G20 के ऊपर भी पूछा जाता है, तो G20 तो बहुत पहले हुआ, दे वर आस्किंग क्वेश्चंस ऑन दैट ऑल्सो. सो आई बिलीव कि यू शुड बी रीडिंग न्यूज पेपर्स कंटिन्यूअसली. किसी एक न्यूज पेपर को आप पकड़ें, इंग्लिश का हो तो आपको VRC भी फायदा करेगा, और आप उसको रीड करते रहें और जो भी इंपॉर्टेंट चीजें होते हैं वो आपको ओपिनियन बनाएंगे. तो आई थिंक न्यूज पेपर रीडिंग शुड बी अ रूटीन थिंग इफ यू आर अ कैट एस्पिरेंट. Great. What's your suggestion for यस your juniors in the Wipro? Though this is just सर. like कि आप ये नहीं कर रहे हो कि Wipro से बच्चों को बाहर निकाल रहे हो, यस सर. because there are a lot of people, not only the Wipro, CTS, Cognizant, and the Infosys and other IT firms. So during the if someone having the 24 month plus work ex and यस planning for CAT, तो क्या करना चाहिए उसे? सर, मेरे ख्याल से सबसे पहले तो आपके पास एज अ वर्किंग प्रोफेशनल का टाइम तो होगा नहीं कि आप अपने बैठ करके सब कुछ रिसर्च करें क्या आता है सिलेबस एंड ऑल दैट. सो बेटर यू डेलीगेटेड टू अ कोचिंग इंस्टीट्यूट जो आपके कन्वीनियंस के ऊपर, जो आपको हेल्प कर सकता है उसके ऊपर. आई वुड सजेस्ट कि आप वो जल्दी से जल्दी करें, जितना जल्दी स्टार्ट करेंगे आप कैट के लिए. सपोज दिस ईयर नवंबर में एग्जाम होगा, तो इफ यू हैड स्टार्टेड इन दिसंबर जनवरी, आपको बहुत बड़ा एज मिलता है बिकॉज यू कैन लाइक कंप्लीट सिलेबस एट योर ओन पेस. सो आई थिंक दैट इज द फर्स्ट थिंग. सेकेंड ये होगा कि आपको कभी ना कभी ऐसा जरूर होगा कि आपके काम में वर्क प्रेशर बहुत बढ़ जाता है, डिलीवरी करनी पड़ती ही है, सैटरडे संडे बैठ के काम करना पड़ता है. सो उस दौरान आप उतने अपने ऊपर उतना ज्यादा स्ट्रिक्ट मत हो, उतना डिमोटिवेट ना हो जाए कि हमको पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा है. बिकॉज मुझे भी एंड में लास्ट के ऑलमोस्ट 3-4 वीक्स तो मेरा पूरा पढ़ाई से उतना टाइम ही नहीं मिल पा रहा था मेरे को. आई वॉज लाइक सो मच इन्वॉल्व इन द प्रोजेक्ट. सो ये होता है. सो डोंट गेट डिमोटिवेटेड फॉर 2-3 वीक्स. रिमेंबर इट्स अ जर्नी फॉर लाइक ऑलमोस्ट अ ईयर, यू विल बी अ पार्ट ऑफ इट. सो 2-3 हफ्ते आपको डिसअपॉइंट नहीं करने चाहिए लाइक मेरे ख्याल से. एंड जस्ट कीप कंसिस्टेंट एट वॉट एवर इट इज यू आर डूइंग. जहां भी इनरोल्ड है ईमानदारी से पढ़ें तो आई थिंक यू विल बी एबल टू क्रैक इट सर. So, job should be intact, or one should quit the job for the CAT. What should take? सर आई वुड सजेस्ट नॉट टू क्विट अ जॉब. लाइक आई स्ट्रांगली बिलीव दैट, बिकॉज आपको पैशन इज वन थिंग, पर दूसरा चीज़ ये भी होता है कि थोड़ा प्रैग्मेटिकली आपको सोचना चाहिए कि मार्केट अभी उतना अच्छा नहीं कर रहा. तो IT जॉब्स और एनी अदर जॉब्स फॉर दैट मैटर अभी मार्केट में उतने अवेलेबल नहीं. तो राइट नाउ जॉब छोड़ना वुड फ्रॉम माई परस्पेक्टिव इज नॉट अ वेरी गुड स्टेप टू टेक. सो आई वुड सजेस्ट कि अगर आप बैलेंस कर सकते हो दोनों, दैट इज वेल एंड गुड. और अपना आप वीकेंड्स दे सकते हो, और इफ यू फाइंडिंग कि आपका जॉब थोड़ा लाइक मैनेजर्स एंड ऑल दैट अ बिट यू नो टफ, तो यू कैन ट्राई फाइंडिंग अ न्यू जॉब. बट आई वुड सजेस्ट दैट प्लीज डोंट लीव योर जॉब राइट नाउ. इट वॉन्ट बी अ गुड सजेशन फ्रॉम माई साइड. क्योंकि कभी सोचा था इतना कुछ कर सर जाएंगे और फिर टॉपर स्टॉक देंगे, ऐसा नहीं सर, था? नहीं सर, नो, बिल्कुल नहीं. आपको तो रैंडमली मैं सजा गया था सर. नहीं, उतना तो नहीं सोचा था. एक्चुअली आई हैव सीन योर वीडियोस. मैं मतलब हिडन देख भी रहा था आपके बहुत सारे मार्क्स को. यू आर गुड. एक दो जगह फर्स्ट रहे थे बट काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे आप. जी सो यू हैव समथिंग एंड द जी मैच्योरिटी सर. ऑफ 3.54 इयर्स वो दिख रही थी आप. एंड दिस इज गोइंग टू बी ऑल द बेस्ट फॉर द एसपी जैन. बहुत अच्छा करोगे थैंक यू आप. सर. जस्ट जी वन सर फाइनल लास्ट क्वेश्चन. श्योर. ओके, सो फॉर पीपल हु इज प्लानिंग टू गो फॉर द एमबीए दिस ईयर, व्हाट्स योर सजेशन स्टार्टिंग फ्रॉम द मंथ ऑफ अप्रैल में? अभी क्या करना चाहिए? बिकॉज यू हैव सीन कि बहुत ज्यादा वर्क प्रेशर आता है. यू सेड कि समटाइम्स इफ यू आर वर्किंग सो द वर्क प्रेशर कैन कम, एंड यू कांट ब्लेम कि मेरे को वर्क प्रेशर आ गया. So, यस what's your suggestions? Can you give me the plan for the April, May, June up to December? You started from the July, but start from यस now. सर. यस सर, आई कैन. सो राइट नाउ अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो अभी आपको अपने आप को सिलेबस से बहुत ज्यादा कंफर्टेबल फील करवाना पड़ेगा, बिकॉज द सिलेबस इज लॉन्ग. अगर मैथ्स क्वांट्स का देखें तो बहुत बड़ा है,
DILR का एवरीथिंग इज अंडर द सन, वो कुछ भी पूछ सकते हैं, लाइक इट्स टोटल प्रैक्टिस बेस्ड एंड VIRC में आपको डेडिकेटेड प्रैक्टिस करनी पड़ती है, सो यू विल हैव टू गिव इक्वल वेटेज टू ऑल द थ्री सेक्शंस, दैट इज नंबर वन. एंड एज द मंथ्स, जैसे जैसे मंथ आते आगे बढ़ते जाएंगे, आपको या तो ट्रेड ऑफ करना पड़ेगा, आपको या तो नंबर ऑफ आवर्स बढ़ाने पड़ेंगे या नंबर ऑफ चैप्टर्स कम कंप्लीट करने पड़ेंगे, क्योंकि आपको पूरा इन डेप्थ जाके करना पड़ेगा. थर्ड थिंग इज यू शुड नो कि कैट का पूछ क्या रहा है, बिकॉज आई थिंक बिफोर यू स्टार्ट यू शुड ट्राई टेकिंग कैट 2023 का पेपर या 2022 का पेपर टू मेक योर, मतलब अपने आप को फील देने के लिए कि मुझे मेरे मेरे गैप्स कहाँ हैं और मुझे क्या चाहिए उसको फिल करने के लिए. आपके सबसे फर्स्ट 2 वीक्स में आई थिंक दिस शुड बी द फर्स्ट स्टेप, बिकॉज यू विल गेट अ सीरियस अंडरस्टैंडिंग कि आप कहाँ पर हो और आपको क्या चाहिए. नाउ इफ यू आर गोइंग फॉर अ कोचिंग इंस्टीट्यूट, आप उनके प्लान्स को फॉलो कर सकते हो, बट डोंट बी जस्ट डिपेंडेंट ऑन वन कोचिंग इंस्टीट्यूट. आपके पास बहुत सारा पीयर ग्रुप है, लिंक्डइन पे लोग बैठे हुए हैं, टेलीग्राम पे लोग बैठे हुए हैं, जस्ट गो इन. अगर आप किसी से सजेशन ले सकते हो आप लोग, एंड स्टार्ट विद योर प्रिपरेशन हेड ऑन. हर दिन कंसिस्टेंटली आप जितना भी टाइम दे पा रहे हो, 2 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे, वॉट एवर इट इज दैट यू कैन गिव, वीकेंड्स को आप यूटिलाइज कर सकते हो. मतलब सर गोल है कि ऑप्टिमम यूज ऑफ टाइम होना चाहिए, ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए, ताकि हम अपने आप को बर्नआउट भी ना करें, एट द सेम टाइम हम अपनी जर्नी को करते रहें. और फिर सर आई बिलीव कि वंस योर 50-60% ऑफ द सिलेबस इज कम्प्लीटेड या इवन 40-50%, स्टार्ट टेकिंग मॉक्स. और उसके बाद मॉक्स के बाद आपका एनालिसिस भी करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है सर, कि मैं कहाँ चला गया, मुझे क्या कॉन्सेप्ट नहीं आता है एंड ऑल दैट. उसमें ज़्यादा टाइम लगाना चाहिए इनिशियली, सो दैट यू आर वेल अवेयर कि मेरी वीकनेसेस ये हैं एंड यू कैन टोटली फोकस ऑन इट. अगर आप कोई एक्सेल ट्रैकर बना सकते हो, कुछ ऐसा कर सकते हो, सो दैट यू कैन रिमाइंड योर सेल्फ कि ये चैप्टर मेरा खराब है, टाइम एंड डिस्टेंस मेरे को नहीं आता है, या DILR में जो गेम्स है टूर्नामेंट्स का मुझे बहुत टफ लगता है, मुझे और उसके सेट्स बनाने. आई थिंक दिस शुड बी द थिंग. DILR एंड VARC तो आपको हर दिन ही करना चाहिए, एक दो पैराग्राफ सॉल्व करने चाहिए, एक दो सेट सॉल्व करना चाहिए, सो दैट इट्स अ टोटल कंटिन्यूस में आप करते, कंसिस्टेंटली आप करते जाते हो. और उसके बाद आप मैथमेटिक्स तो यू शुड बी प्रैक्टिसिंग अलॉट, लाइक दिस ईयर दे सेट दैट कॉन्स बहुत टफ था. आई बिलीव कि एवरी सिंगल ईयर इट इज गोइंग टू गेट टफर ओनली, अब कोई कंप्लेन कर ही नहीं सकता. तो मेरे ख्याल से यू शुड बी वेरी वेरी क्लियर कि क्या हो सकता है, कैसा पेपर आ सकता है. सो आई बिलीव कि सर दो ही चीज़ें मेरे, लाइक सम अप, दो चीज़ें, आप अपने टाइम को ऑप्टिमम यूज़ करिए, रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूज़ करिए, और एनालाइज करिए मॉक्स को अच्छे से, और बहुत पॉजिटिव माइंड सेट रखिए, आपका कुछ ना कुछ अच्छा हो जाएगा. फ्रिक्वेंट बेसिस डेली करो, एक दो सेट तो वो रहेगा दिमाग में, बिकॉज इसमें कुछ पढ़ने को है नहीं. It's all about practice. Yes. Okay, so I said the last question, but ek last question aur pooch leta hu. Sure, sir. Sure. Education CV 9.0 ke pros and cons. This is not for the marketing. Yes, just sir. For sir, mere ko actually main aapse share karna chahta tha, because 4 specs hote hain SP mein. IM, finance, ops and marketing. आपने एज अर्ली एज फेब्रुअरी, लाइक एज अर्ली एज जनवरी आपने मार्केटिंग का चालू करवा दिया था क्लासेस, IM के भी चालू हो गए थे, फिनेंस का भी चालू हो गया था, एंड इवन ऑप्स के भी क्लासेस हुए थे. सर आई विल नॉट इवन लाइक वांट टू मिंस माय वर्ड्स, बट दोज थिंग्स वर रियली वेरी हेल्पफुल, बिकॉज मुझे लगा था कि यार मेरे को अगर ऐसा कहीं कहीं ट्रांसक्रिप्ट में पढ़ रहा था कि किसी को IM को मार्केटिंग का सवाल पूछ दिया, मुझे ऐसा था कि भाई अगर मुझसे कोई बेसिक्स पूछे तो मैं बता दूंगा. Like I have like good coverage of all the 4 specs. I am ready because business management tha, it's general management kind of thing. So, मुझे उतना idea नहीं था कि चारों में से कुछ भी पूछ दे कोई ठीक नहीं है, मेरा तो IM का है. So I believe sir कि that is super super helpful. और मैंने आपको मैसेज भी किया था इसके बारे में कि आप सर IM की क्लासेस कब से होंगे, आपने बोला कि डेफिनेटली होंगी. तो सर मेरे इंटरव्यू से एक दो हफ्ते पहले मैंने सब कुछ कंप्लीट किया था अच्छे से, मैंने मॉक्स दिए थे 2-3, एंड आई रिमेंबर ऑन द 3rd mock और 2nd mock आपने कहा था कि आपको अब मॉक्स मत दीजिए, आप अपने माइंड को रिलीव करिए, आराम से आप जाके दीजिए. सर मेरे ख्याल से सर यू हैव बीन वेरी सपोर्टिव, आपका हर मैसेज का मेरा रिप्लाई आया है, ऑन प्रॉम्प्ट रिप्लाई आया है. जब भी मेरे इंटरव्यूज होते थे मैं आपको एक रात पहले मैसेज करता था, आप देख सकते हैं सर MDI के इंटरव्यू के पहले, SP के इंटरव्यू के पहले, और जब मेरा GIM में भी हो गया था, स्पॉट ऑफर मिल गया था, तो उसमें भी मैंने आपको बोला था सर मेरा हो गया ऐसा क्या करें. तो सर मेरे ख्याल से तो मेरे तो कोई कौन तो मुझे मुझे डेफिनेटली नहीं दिख रहा है, मे बी आपको समझ में ज्यादा आएगा. मेरे तो सर मुझे तो बहुत फायदा मिला है सर, बहुत ज्यादा हर एस्पेक्ट में रिस्पॉन्स ना. सर ऐसा मुझे कुछ लगा नहीं एक्चुअली, ऑनेस्टली आपने आप लोगों ने वो भी करवाया था ना अवार्ड का, मेरा आई थिंक SP Jain का मेरा अवार्ड वॉज, मेरे को बहुत मजा आया था लिखने में,
जो भी था। तो सर आई बिलीव कि मेरे लिए तो बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव था सर। मैं लाइक आई एम नॉट मिंसिंग माय वर्ड्स, लाइक आई हैड अ वेरी पॉजिटिव एक्सपीरियंस। सो दिस यस सर। इज, मैंने आपको पैसे नहीं दिए इसके नहीं सर कुछ नहीं मिला सर कुछ नहीं लिए मिला बिल्कुल दो हमने पैसे लिए हैं सीवी के लिए, मैंने आपको इस बोलने के लिए पैसे नहीं दिए, तो ये मैं बिल्कुल यहाँ क्लियर कर दूँ। एंड व्हाट वुड बी फाइनल वर्ड्स फॉर द योर जूनियर्स, फॉर द एमबीए एस्पिरेंट्स 24, 25, 26 जो भी है? सर। मेरे ख्याल से अगर आप कंसिस्टेंटली किसी चीज को परसू करते हैं और सेम अगर ऑप्टिमम यूज ऑफ एनर्जी और टाइम करते हैं आप कर सकते हैं। एंड वन मोर थिंग, आप हाँ एक और चीज है सर, कैट के बाद वॉट एवर कॉल्स यू गेट यू माइट नॉट गेट एबीसी, वी कैन गेट दैट, यू माइट नॉट गेट कि आपका जो ड्रीम है वो नहीं मिल सकता, नहीं मिले ऐसा हो सकता है। बट आपके पास जो भी ऑप्शन हो ना, मेरे पास भी 7 8 9 ही ऑप्शन थे और मुझे बहुत क्लियर था कि एसपी इज माई बेस्ट कॉल, मुझे इसे कन्वर्ट करना है। तो आप उसको कन्वर्ट करने के लिए यू पुट मैक्सिमम एनर्जी, उसके बाद जो होगा लाइक वी कैन से। तो आप जो भी स्टेज आता है आपका, जैसे मॉक्स का स्टेज है आप उसको बहुत अच्छे से करें, पढ़ाई का स्टेज है वो अच्छे से करें, इंटरव्यू का है तो आप वो बहुत अच्छे से करें, और किसी एक में सक्सेस मिल गई आपको तो लाइक यू विल गो अलोंग वे। सो मेरा यही है इट्स जस्ट सर। लाइक ना, जो बच्चे सुन रहे होंगे, इट्स लाइक अंकित भैया कुछ बोल रहे हैं, यू आर टॉकिंग रियली मतलब ग्रेट। थैंक्स थैंक यू सर, थैंक थैंक्स अंकित फॉर योर टाइम, यू सर, थैंक यू वी वेरी मच अगेन फॉर मिलते हैविंग। हैं आफ्टर दिस। ओके थैंक्स अगेन। श्योर सर, थैंक यू सर।